जी हाँ, तो मैं अभी हूँ गुवाहाटी पे और गुवाहाटी पे देख सकते हैं कैसा हालत है, पानी से भरा हुआ बिल्कुल लथपथ। बिल्कुल रोड जो है अब पानी से इतना ढक चुका है कि यहाँ पे गाड़ी नहीं बल्कि बोट लेके अभी समुंदर पे हमें चलना पड़ेगा। सो मैं अभी कार में हूँ और निकल रहा हूँ कुछ काम से बाहर मम्मी को लेके। और इधर मेरा सिस्टर भी आगे बैठा हुआ है और इधर देखती ही रोड पे मेरा तो दिमाग ही हिल गया यार। रात भर बारिश होने के बाद कुछ इस तरीके का हालत सिटी में, सो आप पागल हो जाएंगे। अभी गाड़ी में मैं फ़िलहाल बंद हूँ और निकलता हूँ अपने डेस्टिनेशन पे। और सो अभी मेरे साथ मेरा मम्मी भी बैठा हुआ है, देख सकते हैं उनको भी दिमाग ख़राब हो गया। सो सब्सक्राइब कर लीजिए और एक लाइक ठोकिए, आगे मिलते हैं।